साला आज भी मौसम खराब हो गया बे, पानी आ सकता है। वाह यार भाव, बिना मौसम के बरसात होती है लेकिन मजा आ जाता है और दिल खुश हो जाता है। सही बोला, मेरे को भी गर्मी से मस्त राहत मिल जाती है, मस्त ठंडा ठंडा लगता है एकदम। तुम लोगों को तो मस्त मजा आती होगी बे, लेकिन उन लोगों की सोचो जिन लोगों को इस बिन मौसम बरसात ने रुला दिया। भाव, बारिश गीला करती है, रुलाती नहीं है। अबे सोच उस बाप के बारे में जिसने अपनी जिंदगी भर पाई पाई जोड़ के आज अपने बेटी की शादी के लिए मंडप सजाया होगा। 5 मिनट में इस बारिश ने पूरा तहस महस कर दिया। भाव तू उनका भी सोच, जो नए नए कपड़े पहन के खाना खाने के लिए तैयार है, उनका क्या हुआ होगा। अबे साले, तू एक बाप का दुख तब समझ पाएगा जब तू खुद बाप बनेगा। जब तू अपनी बेटी की शादी करेगा ना और उस दिन पानी आएगा तब पता चलेगा तेरे को। और मेरी बेटी शादी से पहले भाग गई तो उस बेचारे किसान का क्या हुआ होगा जिसने आज ही फसल काटा और ये ऊपर से पानी आ गया। बेचारे बर्बाद हो गए होंगे। भाव बर्बाद तो मैं भी हुआ जब वो मेरे को छोड़ के चली गई। सालो, तुम लोग कभी जिंदगी में मेरे को इमोशनल वीडियो नहीं